Welcome to RanythinG, my friends. Before watching this video, do hit that like and subscribe button and do not forget to share our videos and do not forget to hit that bell icon also. So दोस्तों अभी सुबह के 6:30 हो रहे हैं एंड मुझे लगता है कि मैं लेट हो चुका हूँ, तो चलिए अपने दोस्त को पिक करते हैं। एंड वो मेरा फ्रेंड तरुण, KTM वाला बंदा, एंड वो रहा मेरा दोस्त तरुण विद बाइकर जैकेट फुल ऑन, एंड ही इज़ माई स्कूल फ्रेंड, सो वी आर जस्ट लाइक बडीज इन दिस ग्रुप। एंड यहाँ से हम आगे मूव करेंगे बाकी के गैंग मेंबर्स को पिक करने के लिए। सो ये रहे, ये रहे सबके सब खड़े हुए हैं यहाँ पे। चलिए चलते हैं, बात करते हैं इनसे। कैसे भैया? ये वहाँ से भाई साहब फोन नहीं उठा रहे हैं पिछले 20 मिनट से। मैंने कितने फोन मार दिए पता, खड़े होकर स्टोरी यहाँ पे हम तो ही बोले थे मुझे मार। सो दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है वो बहुत ही लेंदी होगा, बिकॉज हम सारे ग्रुप मेंबर जा रहे हैं रोहतक थेमिस MudHouse, विच इज़ अ फैमिली रेस्टोरेंट। सो इस वीडियो को पूरा स्टार्टिंग टू एंड तक देखिए, बिकॉज यू विल गेट टू नो ईच एंड एवरीथिंग अबाउट द रेस्टोरेंट एंड पूरे रास्ते भर में क्या सब चल रहा है। यू विल गेट टू नो। मेरे दोस्त के पास फ्यूल नहीं है, उसका टैंक बिल्कुल एम्प्टी है आई गेस। ये KTM वाला पर्सन जो है मेरा दोस्त तरुण, वो आई गेस लास्ट के 2 लीटर ऑफ पेट्रोल में चला रहा है बाइक को। सो कमिंग पेट्रोल स्टेशन से पेट्रोल डलवाएंगे, एंड ये रहा पेट्रोल स्टेशन। एंड मेरा दोस्त गया है पेट्रोल डलवाने के लिए, जब तक हम वेट करेंगे थोड़ी देर के लिए। ऑन द वे पेट्रोल स्टेशन पर पड़ गया, इट इज़ अ गुड थिंग। तो हमें ज़्यादा दूर तक चलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। एंड अब हम चल पड़े सारे दोस्त मिलके, सारे गैंग मेंबर्स मिलके। थोड़ी देर के लिए मैं शांत रहता हूँ, जब तक आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए विद फुल ऑन म्यूजिक। Rage on that beat, going crazy. तो दोस्तों हमारे जो ग्रुप मेंबर्स हैं उनके मैं नाम बता देता हूँ। KTM वाला पर्सन, उसके लिए बारे में तो मैंने ऑलरेडी बता दिया, उसका नाम तरुण है, ही इज़ माय स्कूल फ्रेंड। डोमिनार वाले पर्सन जो है वो अर्तिक भैया है, जो कि सीनियर है हमारे ग्रुप में काफ़ी। एंड कावासाकी निंजा 300 कमल भैया, वो भी हमसे सीनियर है। एंड जो जिसके पास BMW है 310R, एंड ही इज़ अ गाय नेम हिमांशु। तो हम अभी सारे मिलकर जा रहे हैं हमारे फ्रेंड को पिक करने के लिए। उसका नाम है शुभोदीप, एंड शुभोदीप के पास भी डोमिनार है न्यू वर्जन विथ डुअल बैरल ऑफ एग्जॉस्ट। एंड दोस्तों ये जो व्यू है बहुत ही प्यारा व्यू है, बिकॉज उस दिन मौसम भी बहुत सेक्सी था मौसम, तो हमें राइड करने में भी बहुत ही अच्छा लगा। एंड इन दोनों को और कोई जगह नहीं मिला डिस्कशन करने का। इन दोनों ने कसम खा रखी थी कि मैं जो भी डिस्कशन करेंगे हम बीच रास्ते में ही करेंगे। तो अभी इनकी डिस्कशन चल रही है कि हम कहाँ तक पहुँचे, कितना लेट होगा एंड ऑल दैट। एंड दोस्तों 1.5 घंटे के राइड के बाद हम फाइनली पहुँच चुके हैं अपने दोस्त को पिक करने के लिए, शुभोदीप। एंड ही हैव दिस बाइक डोमिनार BS6 मॉडल विद डुअल बैरल ऑफ एग्जॉस्ट। एंड फ्रेंड्स इस एग्जॉस्ट का जो साउंड है ना बहुत ही प्यारा है, बेसी है, एंड लगता है कि मैं यू आर राइडिंग अ स्पोर्ट्स बाइक, बिकॉज साउंड बहुत ही ऑसम है। एंड यहाँ पे इन लोगों का डिस्कशन चल रहा था कि मीन्स सुट्टा मारना है कि नहीं मारना, चाय पीना है कि नहीं पीना। सो समझ सकते हो ना कि मीन्स क्या लेवल था, कितना टॉप लेवल मीटिंग। सो दैट थिंग।
रेडी ब्रो? यो मैन, मैं तो गाने सुन रहा हूँ। मैं भी, वैसे मैंने थोड़ा कम वॉइस पे कर रखा है। हमारे साथ ये स्विफ्ट भी है, वही लास्ट टाइम वन कावासाकी Z900, तो वही वाले भैया आए हैं इसमें। एंड एक और भैया है, इसको धूप भी तो हो ही गया। ये BMW Dominar BMW Dominar and Kawasaki 300. पहले इम्पोर्टेंट हो गया। एंड दोस्तों, हम फाइनली चल दिए रोहतक की ओर। ये हम थोड़ी देर में हाईवे पकड़ने वाले हैं, बस ये रोड क्रॉस हो जाए। ऊबड़ खाबड़ वाले रोड, नॉट नॉर्मल रोड। दोस्तों मेरे राइट हैंड साइड में देखना कि मैं यहाँ पे अभी भी किसान लोग अभी भी बैठे हुए हैं अपने टेंट गाड़ के। सो अभी भी जो है किसान आंदोलन खत्म नहीं हुआ है। एंड फॉर दिस रीज़न आप ये कह सकते हो कि मैं ट्रांसपोर्टेशन में या फिर आने जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है लोगों को। बिकॉज अभी इस रूट को आप लोग देखना ध्यान से, ये जो है हम लोग वन वे जा रहे हैं। एंड ये पहले भी वन वे था बिकॉज इट्स अ हाईवे, बट फॉर दैट थिंग, फॉर किसान आंदोलन अब ये वन वे जो है ना अभी टू वे में कन्वर्ट हो गया है। तो जिसके चलते एक्सीडेंट के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अभी इस वीडियो में देखना कि मीन्स सामने से जैसे अभी बाइक वाला गुजरा, अभी एक गाड़ी वाला भी आएगा। सो इनके चलाने का, नॉट ओनली चलाने का, एक्चुअली ये भी क्या करेंगे, इनको साइड तो लेना ही पड़ेगा ना। सो फॉर दैट रीज़न बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो गया है। एंड किसान आंदोलन अभी भी यहाँ पे चल रहा है। जैसे ये स्विफ्ट वाला पास से गुजरा, तो दैट्स अ वेरी क्लोज कॉल। अब क्या ही कर सकते हैं, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। एंड ये आप देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में किसान अभी बैठे हुए हैं। बस होप कि भगवान से प्रे करते हैं कि मीन्स ये जो भी प्रॉब्लम है, इश्यूज है, जल्द से जल्द रिजॉल्व हो जाए एंड सबके सब शांति से जिए और जीने दे दूसरों को भी। एंड ये फ्रेंड्स, ये I10 वाला पर्सन, मैं इसको हॉर्न दे रहा हूँ फिर भी ये सामने से नहीं हट रहा था। एंड ही वाज लाइक कि लेफ्ट में ही जाना है, लेफ्ट में ही जाना है। पता नहीं क्या ही था इसके दिमाग में। फिर मैंने जैसे तैसे वहाँ से निकाला साइड से। कैसे कैसे लोग आ जाते सीरियसली। एंड दोस्तों फाइनली हम मड हाउस पहुँच चुके हैं। सो नाउ यू प्लीज़ एंजॉय आवर वीडियो एंड इस वीडियो को पूरा देखते रहिए एंड तक।
गौर से देखिए इस लड़के को, कैसे कैसे पोजेस दे रहा है। और ये वाला देख, अबे मेरी वाली तो दिखा एटलीस्ट। भैया दिखा पाएंगे ना फिर। ओ माय गॉड, अबे लॉक बटन का है यार। ले ओ भाई मैं मर गया। क्या बात कर रहा है, दिख रहा था। एंड दोस्तों वहाँ से निकलने के बाद फिर पास में ही एक छोटा सा ढाबा कह सकते हो या फिर एक छोटा सा शॉप भी कह सकते हो, वहाँ पे हम रुके। एंड वहाँ पे रुकने के बाद कोल्ड ड्रिंक पिया एंड गप्पे वप्पे मारे हम सब ने मिल के। सो ये कुछ वहाँ के सुनहरे पल, एक हाथ में सिगरेट एंड एक हाथ में कोल्ड ड्रिंक। एंड ये रहे हमारे भैया। सो अब दोस्तों जाने का टाइम आ चुका है एंड आज का थेमिस मड हाउस तक का राइड यहीं तक का था। एंड दोस्तों यहाँ से आगे तक का राइड जो भी होगा इसको भी आप पूरे एंड तक देखिए, कॉज इस वीडियो में आपको 2 जगह पे फ्लाई पास नजर आएंगे जो कि हमारे गैंग के मेंबर्स ने किया है। एंड बहुत सारे अच्छे अच्छे सीन्स नज़र आएंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल यही वाला सीन जो हम फ्लाईओवर पे चढ़ रहे थे एंड हम अपने एक दोस्त को ढूंढ रहे थे कि मिस वो कहाँ रह गया। तो तो दोस्तों रिटर्न टू होम वाला राइड बहुत ही ज़्यादा सुनहरा होने वाला है, क्योंकि रास्ते में फॉरेस्ट भी आएंगे, तो वो भी कैप्चर किया है मैंने। सो दैट विल बी अ वेरी नाइस व्यू फॉर यू ऑल। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए एंड हैव फन गाइस।